दोस्तों, अगर आप भी खांसी जुकाम से परेशान हैं तो आज हम आपके लिए कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे लेकर आए हैं जो खांसी जुकाम में आपके लिए काफ़ी अच्छे होने वाले हैं। नंबर 1 दोस्तों, अदरक के रस को शहद में मिलाकर चाटने से कफ खांसी में तुरंत आराम मिलता है और यह दमा रोगी के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होता है। दोस्तों, इसमें आप भूरी मिर्च को भी ऐड कर सकते हैं। नंबर 2 दोस्तों, मेहंदी के पत्तों के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर चाटने से भी खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। नंबर 3 दोस्तों, तुलसी के पत्ते या सौंठ पीसकर शहद के साथ चाटने से कफ खांसी जड़ से खत्म हो जाती है।